प्यारे बच्चों, आज हम टू द कुकू के बारे में बात करेंगे। ये पोइम है, मैंने आपको पहला स्टंजा पढ़ाया। दूसरा स्टंजा है दो babbling only to the veil of sunshine and of flowers, thou bringest unto me a tale of visionary hours. It means, though babbling only to the veil, in this poem, poet says that cuckoo is singing to the entire valley. जैसे ये बैठा है सारी दुनिया पे और गा रहा है, इसी तरह आवाज़ आ रही है हर साइड। Of sunshine and of flowers, it is singing songs of sunshine and of flowers, यानी sunshine के बारे में, flowers के बारे में। Thou bringest unto me a tale of visionary hours, यानी कि पोइट कह रहा है मुझे वो दिन याद आ रहे हैं, बचपन के दिन जब मैं छोटा था। विजनरी आवर्स यानी कि जब मैं उन दिनों जब मैं बचपना था, तो बॉयहुड डेज जो थे मेरे, वो मुझे याद आ रहे हैं। द थाइस वेलकम, पोइट सेज आपको बहुत बार वेलकम किया, कुकू को बहुत बार वेलकम किया। तो अब कहता है थाइस वेलकम डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग। अब ये पोइम जो है इसमें बहुत बार पोइट जो है ही कॉल्स द बर्ड विथ स्वीटेस्ट नेम्स। पहले बोलता है ओ ब्लिथ न्यू कमर, यानी हैप्पी न्यू कमर। अब बोलता है और कहा, बीच में ही बोला वॉन्डरिंग वॉइस, कुकू बोला। अब बोलता है डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग, यानी कि वो स्प्रिंग में ही आता है। इट वॉज अ टाइम व्हेन ही यूज्ड टू लिव इन द वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन। पोइट सेज मुझे बचपना याद आ रहा है, और ये अब इस कुकू को वेलकम करता है बाय सेइंग दैट पोइट वेलकम्स द कुकू एंड कॉल्स इट द डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग। क्या कहता है? डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग। नो बर्ड बट एन इनविजिबल थिंग, ये इसको कहता है। अब ये थक गया इसको ढूंढते ढूंढते। अब कहता है ये कोई बर्ड नहीं है, ये इनविजिबल थिंग है। ए वॉइस, ए मिस्ट्री, ये ऐसी वॉइस है जो मिस्ट्री है। पोइट सेज दैट कुकू इज टू हिम नॉट ए बर्ड बट एन इनविजिबल थिंग, इनविजिबल मिस्टीरियस वॉइस। He calls the bird darling of the spring, invisible thing, a voice, a mystery. In third stanza, poet says, the same home in my schoolboy days. The same home in my schoolboy days, I listened to that cry. Poet says that the same bird, यानी कि यही bird, whom he used to listen in the days when he was school boy, जब स्कूल जाता था, इसी आवाज़ को इसने सुना था। which made me look 1,000 ways, मतलब मुझे ये मजबूर करती थी ये आवाज़ हर जगह देखने के लिए। on hearing its voice in bushes and tree and sky, poet says that मैं इसको हर जगह 1,000 डिफरेंट प्लेसेस पे ढूंढता था। कहाँ कहाँ? बुशेस में, ट्रीज में, सिकाई में। टू सीक दी डिड आई ऑफन रो, इन ऑर्डर टू फाइंड इट ही वुड वंडर थ्रू द वुड्स ऑन द ग्रीन प्लेन्स एंड द वेयर स्टिल अ होप। वो मेरे लिए आज तक एक उम्मीद ही रही, बट ही कुड नेवर फाइंड इट। Love still I longed for, never seen. पोइट कहता है कि मुझे हमेशा इसी की होप रही, मैं हमेशा इसी को देखते आया हूँ, मगर मुझे कभी नहीं मिला। It was always for him a hope and love. ये शायर के लिए होप एंड लव रह गया है।
hope and love. Poet says, मेरे लिए हमेशा के लिए ये hope and love रह गया. Poet जो है वो he is still launched for but never seen. वो अभी भी इसके लिए रो रहा है, ढूंढ रहा है, मगर वो इस वॉइस को नहीं पा रहा है. थैंक यू.